अपना फ्रिज कब आएगा? बहुत देर होगी अब। अरे वो देख आ गया अपना फ्रिज, निकाल रहे हैं बस। भैया जल्दी जल्दी ले आओ अब इसको। आजो आजो। हाँ भैया जल्दी लाओ, सुबह से इसने ठंडा पानी नहीं पिया। हाँ भैया ले आओ संभाल के लाना। यार ये खोल क्यों रहे हैं? इसको मुझे खोलना था। अरे रुक जा, अपना फ्रिज ना बहुत बड़ा है, अपनी लिफ्ट में नहीं आ पाएगा, देख छोटी सी है। अब ये सारा फ्रिज खोलेंगे क्या फिर? इन्होंने तो दोनों दरवाजे खोल दिए। हाँ खुल रहा है, देख तू। पहले फ्रिज के डोर को निकाल के अंदर ले जाएंगे लिफ्ट से। चल मैं लिफ्ट खोल रहा हूँ, साइड हो जा, बाकी का फ्रिज अंदर जाने वाला है। ये देख बस जा रहा है, अड़ गया। ओह चला गया अंदर। चल जब तक फ्रिज लिफ्ट से आ रहा है ना, हम स्टेयर से ऊपर चलते हैं। आजा आ रहा हूँ रुक। आजा अंदर पहुँच भी गया फ्रिज। मैं तो थक गया, तू कैसे आ गई ऊपर? फाइनली आ गया अपना फ्रिज। है ना मस्त लग रहा है ना, मैंने कहा था ना मैचिंग करेगा ब्लैक। हाँ सही कह रहा है, ब्लैक किचन के साथ मैच कर रहा है अपना फ्रिज। चलो फ्रिज तो आ गया, अब हम नेक्स्ट चीज लेने चलते हैं। क्या लेंगे हम नेक्स्ट चीज? वो तो अगली वीडियो में पता चलेगा। आजा। हाँ हमेशा मेरे को सस्पेंस में डाल देता है, तब तक आप भी चैनल सब्सक्राइब कर दो, नहीं तो मुझे नहीं बताएगा क्या ले रहे हैं।